आज भाइयों मैं उनके लिए बताऊंगा, घुटनों के दर्द के लिए स्पेशल बता रहा हूँ, केवल घुटने के दर्द के लिए बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए ये आप देख लीजिए, सूरजना भी बोलते हैं इसको, सहजना भी बोलते हैं, मोरंगा भी बोलते हैं। आप इसको अच्छी तरह पहचानते हैं और कैल्शियम के लिए भी ये बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा काम करता है। कैल्शियम कम हो जाता है उसे भी ये बढ़ा देता है। देखो उनके लिए बताऊँ, घुटने दर्द के लिए आपको क्या करना है, इसका कंद लेना है भाइयों। इसका कंद ऐसे मोटा सा कंद निकलता है, इसका शकरकंद जैसी होती है ना, ऐसा कंद निकलता है। इसका सूरजना का कंद ले आएँ और ला के छाया में सुखा लें। सूखने के बाद इसको बारीक पीस लें। पीसने के बाद भाइयों मात्र इसमें से 2-2 ग्राम आप शहद में सुबह दोपहर शाम चाटना, ये ध्यान रहे। सुबह दोपहर शाम चाटोगे तो आपके घुटनों को दर्द को पूरी तरह ठीक कर देता है। घुटना कैल्शियम खत्म होता है तो कैल्शियम की मात्रा पूरी तरह बढ़ा देता है। ये देख लीजिए और कहीं भी मिल जाएगा। भाई मेरे वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए, फॉलो जरूर करिए। धन्यवाद।